तुलसी जी का यह वीडियो जरूर सेव कर लेना। यह उपाय करने से घर में समृद्धि और संपत्ति की बढ़ोतरी होती है। शास्त्रीय उपाय है। सबसे पहले तो आपके घर में तुलसी जी जरूर होनी ही चाहिए। धन संपदा के लिए हर गुरुवार के दिन सुबह स्नान के बाद तुलसी जी में कच्चे दूध का आप अर्घ्य देना। तांबे के लोटे में दूध नहीं रखना और मां से धन संपदा की प्रार्थना करना। दूसरा उपाय है कि रोज शाम को संध्या के समय यानी सूर्यास्त के समय तुलसी जी के पास घी का दीपक जलाना। दिया की बत्ती का मुख पूर्व या उत्तर दिशा की ओर रखना। दीपक जलाते समय हाथ जोड़कर मां से कहना कि मां मुझे धन संपत्ति से पूर्ण करो। और तीसरा उपाय है, पद्म पुराण के अनुसार तुलसी जी में रोज सुबह जल देना। इससे आपको